महत्त्वाचं म्हणजे असं आहे की गडचिरोली गडचिरोलीचं तिकीट फायनल झाल्याने म्हणजे टेन्शन आहे सगळं म्हणजे सगळ्यांना टेन्शन झालेलं आहे एका सीटकरता सगळं महाराष्ट्रात थांबून त्या दृष्टिकोनातून लवकरच आता मला वाटतं आज निर्णय होईल आणि जे कोणी महायुतीचा उमेदवार राहील त्याच्याकरता आपण निवडून आणण्याचं काम माझ्या वतीने केलं जाईल बाबा अपन आग्रही होतेदा बोल वरिष्ठ स्तर का वरिष्ठ लोक बोलना मैं क्या बोलाबल मैं क्या आता के सगे नेता बसले आज सुधा दिल्ली में जा रहा है जे का निर्णय होलयाप्रमा अपन के निर्णय मान्य करू जो को उमेदवार महायुति का निचा काम आपण करणार कमी उरलेला अशा परिस्थितीत नामांकन अर्थ भरण्यासाठी प्रक्रिया आहे नाही प्रक्रिया सगळं सगळं व्यवस्थित आहे सगळे लोक सगळे उमेदवार फिरलेले आहेत सगळं या निर्वाचन क्षेत्रामध्ये सगळ्यांचा फिरणं झालेला आहे आता नॉमिनेशन करण्याकरता काय आपल्याला एक चार तास राहिला की नॉमिनेशन होऊ शकते कोणी भरू शकते त्याला ना काय नाही सगळ्यांनी ठेवलेलं आहे ज्या ज्या उमेदवार आहेत उभं राहणारे अपेक्षित सगल कागजपत्र सगड़ तैयार कागजपत्र तैर जर पक्षा आदेश आला तो भरू नहीं तिका तिक राजा है राजा सर ये बताइए एक्चुअली की सीट अभी तक फाइनल नहीं हुई क्या और क्या तक तक फाइनल होने के चांसेस मैं अभी आज मेरे ख्याल से आज सेंट्रल कमेटी बीजेपी की बैठी है और उसके बाद फिर हमारे नेता लोग बैठेंगे और उसके बारे में निर्णय जल्द हो जाएगा आपने टिकट के टिकट मांगा है क्या आपको टिकट किसी मैंने और इच्छा जाहिर मैंने इच्छा जाहिर किया है कि मुझे खड़ा रहना था और है तो इस दृष्टिकोण से आगे क्या निर्णय होगा महायुति के नेता लगन क्या कहते हैं उसके ऊपर से जो भी निर्णय होगा उचित निर्णय जो भी होगा उसके लिए हमको सबको मिलकर हमारे उम्मीदवार को चुनके लाना है जब हमारा अपेक्षा है कि चार सौ के पार जाना है तो हर उम्मीदवार को चुनके लाने की जवाबदारी एक मंत्री इस महायुति का होने के वजह से मेरा जिम्मेदारी है कि जो भी मेरे गढ़चूर जिला का हो या फिर हमारे भंडारा गोंदिया है ये दोनों सीट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मतों से उम्मीदवार जो भी दिया जाएगा उसको चुनके लाने की जवाबदारी मेरे रहे बीजेपी की सिटिंग सीट है वो उसमें ऐसे में आगे को और खुद को क्या वो टिकट मिल नहीं पाएगी सीट नहीं सिटिंग सीटें पर मेरिट के ऊपर जो भी डिसीजन होगा मेरिट पे जो चुन के आ सकता है उसके ऊपर निर्णय होगा धन्यवाद